पर आए अजीब जानवर जिनको देख लोगों के होश उड़ गए। कुछ लोगों के भय घर तो वहीं कितने हुए अपने परिवार से अलग। मौसम की माने तो केरल में बारिश रुक चुकी है और बाढ़ भी कम हो गया है, पर लोगों की समस्या कम नहीं हुई। लोगों के घर में निकले जहरीले सांप अजगर, तो वहीं कुछ लोगों के घर में निकले मगरमच्छ। इन्हीं में से एक घर ये भी, जिनके घर में निकला 14 फीट लंबा मगरमच्छ, जिसको देखते ही घर वालों के होश उड़ गए। उन्होंने तुरंत पड़ोसियों को बुलाया। उसके बाद पड़ोसियों ने मिलकर मगरमच्छ को रस्सी से बांधकर नदी में छोड़ा। बने रहे हमारे साथ इसी तरह के अपडेट पाने के लिए। धन्यवाद।